रानिया में आज सुबह से ही हो रही भारी बरसात के कारण सड़कों पर जल भराव हो गया। आने जाने वाले वाहनों को हो रही भारी परेशानी। प्रशासन नहीं ले रहा सुध। नरमे की फसलों का भी बरसात के कारण भारी नुकसान बताया जा रहा है। वहीं इसको देखते हुए सीएम मनोहर लाल खट्टर ने फसलों की विशेष गिरदावरी के आदेश दे दिए हैं। उन्होंने यह भी कहा कि बिना बीमे वाली फसलों की भी गिरदावरी की जाए।